प्यारे बच्चों, देखो चुपा चुप्स लॉलीपॉप। चुपा चुप्स लॉलीपॉप को हिंदी में छुपा चुप्स लॉलीपॉप कहते हैं। ये रंग बिरंगी और मीठी होती है। ये है चुपा चुप्स लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो मेलोडी पॉप लॉलीपॉप। मेलोडी पॉप लॉलीपॉप को हिंदी में मेलोडी पॉप लॉलीपॉप कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट होती है। ये है मेलोडी पॉप लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो एल्पेनलीबे लॉलीपॉप। एल्पेनलीबे लॉलीपॉप को हिंदी में एल्पेनलीबे लॉलीपॉप कहते हैं। ये क्रीमी और मीठी होती है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो पॉपिंस लॉलीपॉप। पॉपिंस लॉलीपॉप को हिंदी में पॉपिंस लॉलीपॉप कहते हैं। यह कई रंगों में मिलती है। ये है पॉपिंस लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो कच्चा मैंगो लॉलीपॉप। कच्चा मैंगो लॉलीपॉप को हिंदी में कच्चा आम लॉलीपॉप कहते हैं। ये खट्टी मीठी होती है। ये है कच्चा आम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो ऑरेंज लॉलीपॉप। ऑरेंज लॉलीपॉप को हिंदी में संतरा लॉलीपॉप कहते हैं। इसमें संतरे का स्वाद होता है। ये है संतरा लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप। स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप को हिंदी में स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप कहते हैं। ये गुलाबी और मीठी होती है। स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो कोला लॉलीपॉप। कोला लॉलीपॉप को हिंदी में कोला लॉलीपॉप कहते हैं। इसका स्वाद कोल्ड ड्रिंक जैसा होता है। ये है कोला लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो ग्रेप लॉलीपॉप। ग्रेप लॉलीपॉप को हिंदी में अंगूर लॉलीपॉप कहते हैं। ये बैंगनी रंग की होती है। अंगूर लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो वाटरमेलन लॉलीपॉप। वाटरमेलन लॉलीपॉप को हिंदी में तरबूज लॉलीपॉप कहते हैं। यह ताजगी भरी होती है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल लॉलीपॉप। पाइनएप्पल लॉलीपॉप को हिंदी में अनानास लॉलीपॉप कहते हैं। ये खट्टी मीठी होती ये है। है अनानास लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो लॉलीपॉप। मैंगो लॉलीपॉप को हिंदी में आम लॉलीपॉप कहते हैं। ये बच्चों की पसंदीदा होती है। आम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो लेमन लॉलीपॉप। लेमन लॉलीपॉप को हिंदी में नींबू लॉलीपॉप कहते हैं। ये खट्टी और मजेदार होती है। ये है नींबू लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो ब्लूबेरी लॉलीपॉप। ब्लूबेरी लॉलीपॉप को हिंदी में ब्लूबेरी लॉलीपॉप कहते हैं। इसका रंग नीला होता है। ये है ब्लूबेरी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो चेरी लॉलीपॉप। चेरी लॉलीपॉप को हिंदी में चेरी लॉलीपॉप कहते हैं। ये लाल और मीठी होती ये है। है चेरी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो रास्पबेरी लॉलीपॉप। रास्पबेरी लॉलीपॉप को हिंदी में रास्पबेरी लॉलीपॉप कहते हैं। ये हल्की खट्टी होती है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो मिल्क लॉलीपॉप। मिल्क लॉलीपॉप को हिंदी में दूध वाली लॉलीपॉप कहते हैं। ये क्रीमी और मीठी होती है। दूध वाली लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट लॉलीपॉप। चॉकलेट लॉलीपॉप को हिंदी में चॉकलेट लॉलीपॉप कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट होती है। ये है चॉकलेट लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो रेनबो लॉलीपॉप। रेनबो लॉलीपॉप को हिंदी में रेनबो लॉलीपॉप कहते हैं। इसमें कई रंग होते हैं। ये है रेनबो लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो हार्ट शेप लॉलीपॉप। हार्ट शेप लॉलीपॉप को हिंदी में दिल वाली लॉलीपॉप कहते हैं। ये गिफ्ट में दी जाती है। ये है दिल वाली लॉलीपॉप। आज हमने 20 लॉलीपॉप के नाम सीखे। अब आप भी इन्हें दोहराइए और अपना पसंदीदा लॉलीपॉप बताइए।